پاکستانی نژاد آسٹریلوی رکن پارلیمنٹ ڈاکٹر مہرین فاروقی پاکستان کے دورے پر آئیں تو ان سے ڈیفنس لاہور میں ملاقات ہوئی۔ خود استقبال کیا، پیدا پاکستان میں ہوئیں، ابتدائی تعلیم بھی یہیں حاصل کی، لیکن چمکی جا کر آسٹریلیا میں، آخر یہ کیسے ممکن ہوا؟ تھوڑا بہت قسمت کا ہاتھ تھا، کچھ ایسا تھا کہ بہت اپرچونیٹیز آئیں میرے سامنے میری فیملی کی سپورٹ کی وجہ سے۔ آپ اکیلے نہیں یہ کام کر سکتے، جو کہ یہاں سے بھی آتے تھے وہاں آسٹریلیا مدد کرنے اگر مجھے بہت کام ہوتا تھا، اس کی وجہ سے۔ لیکن آئی تھنک بیسک جو وجہ تھی کہ مجھے ہمیشہ سے، جب میں پاکستان میں بھی رہتی تھی، مجھے یہ شوق تھا کہ جو چیزیں مجھے اچھی نہیں لگ رہیں، جو معاشرے میں چیزیں بدلنی چاہئیں، اس کو بدلا جائے۔ اسی لیے میں نے سول انجینئرنگ بھی کی پاکستان میں، یونیورسٹی آف انجینئرنگ اینڈ ٹیکنالوجی سے، کیونکہ اس وقت بہت بہت کم خواتین تھیں جو کہ انجینئرنگ کر رہی تھیں، اور سول انجینئرنگ میں تو کوئی ہارڈلی تھا ہی نہیں۔ لیکن میں صرف یہ پروو کرنا چاہ رہی تھی کہ بھائی جو ہیں عورتیں، وہ بھی وہی کچھ کر سکتی ہیں جو مرد کرتے ہیں، اور کئی دفعہ بہت بہتر بھی کر سکتی ہیں۔ آسٹریلیا کی پہلی مسلم اور پہلی پاکستانی خاتون رکن اسمبلی ہیں، کیا وہاں کے لوگوں کا تعصب آڑے نہیں آیا؟ تعصب ہر سوسائٹی میں ہوتا ہے، پاکستان میں بھی ہے، آسٹریلیا میں بھی ہے، امریکہ میں بھی ہے، لیکن یقیناً جو وہاں کے لاز ہیں وہ یہ کوشش ان کی ہوتی ہے کہ بالکل نہ ہو تعصب، لیکن لوگ تو لوگ ہی ہیں۔ تو آپ کو مشکل نہیں پیش آئی؟ مشکل پیش آئی اس طرح کہ جب ہم لوگ وہاں گئے، نوکریاں ملنے میں بہت عرصہ لگا، میں اور میرے میاں دونوں انجینئرز تھے، میرے میاں کو 2 سال تک کوئی نوکری نہیں ملی، انہوں نے ٹیکسی چلائی، اپنے میاں کے ساتھ، ایک بچے کے ساتھ اور 2 سوٹ کیس کے ساتھ ہم وہاں گئے تھے، تو سارا کچھ شروع سے کرنا پڑا۔ گرینز پارٹی کی طرف سے نیو ساؤتھ ویلز اسمبلی کی رکن ہے، آپ کی پارٹی دوسری جماعتوں سے کتنی مختلف ہے؟ میں نے گرینز پارٹی جوائن ہی اسی لیے کی کہ میں نے دیکھا کہ ان کے جو ویلیوز ہیں، ان کی ویلیوز کے ملٹی کلچرلزم جو ہے وہ بہت جو ہے مضبوط ہونی چاہیے آسٹریلیا میں، کیونکہ اتنے 150 سے بھی زیادہ ملکوں سے وہاں لوگ آ کے رہتے ہیں، ریفیوجیز، اسائلم سیکرز کی بے حد سپورٹ، یہ کہ جو لوگ وہاں آئے ہیں ان کو کمیونٹی میں سیٹل کیا جائے، ان کو نہ بند کیا جائے ڈیٹینشن سینٹرز میں، ان کی جو انوائرمنٹ کی پالیسیز ہیں، کیونکہ میں نے بھی انوائرمنٹل انجینئرنگ بھی کی ہوئی ہے، اس وجہ سے میں نے وہ پارٹی جوائن کی۔ لیکن جب میں نے پارٹی جوائن بھی کی تب بھی میرا یہ وہ نہیں تھا مقصد کہ میں ایم پی بن جاؤں، میرا یہ کام تھا کہ میں لوگوں کے ساتھ، کمیونٹی کے ساتھ کام کروں، اور یہ پارٹی ڈفرینٹ ہے دونوں بڑی پارٹیز سے آسٹریلیا میں، ان دونوں کی جو پالیسیز ہیں وہ نہیں ہیں اتنی پروگریسو، وہ نہیں ہیں اتنی لیفٹ، اور ہمیں چاہیے ایسی پارٹیز جو دوسری پارٹیز کو ذرا دھکا لگائیں کہ بھئی لوگوں کے بارے میں سوچیں۔ آسٹریلیا کی اکثر اسمبلیز کی مدت 3 سال یا 4 سال ہے، جبکہ یہاں یہ ٹرم 5 سال ہے، ملک کے لیے اچھا کیا ہے؟ میرے خیال سے کوئی آئیڈیل سولوشن نہیں ہے اس کا، ڈپینڈ کرتا ہے کہ گورنمنٹ کیسی آتی ہے اور اس کی سوچ کیا ہے۔ میرا یہ نظریہ ہے کہ بے شک 3 سال کی ہو یا 5 سال کی ہو، گورنمنٹ کو صرف ان 3 یا 5 سال کے لیے نہیں سوچنا چاہیے، ان کا کام ہے کہ اگلے 50 سال کے لیے سوچیں، یہ نہ سوچیں کہ بھائی ہم اگلا الیکشن جیتیں گے اگر ہم نے یہ کچھ کیا ان 3 سالوں میں، وہ چیز کریں جو لانگ ٹرم قوم کے مفاد کے لیے ہو۔ آپ کی ٹرم کتنی ہے؟ وہاں پر سسٹم یہ ہے کہ جو سینٹ ہے اس میں ڈبل ہوتی ہے ٹرم، میری ٹرم 8 سال کی ہے، تو ہر الیکشن پر، ہر 4 سال کے بعد اگر الیکشن ہوا تو ان صرف آدھے سینٹ کا ہوگا۔ انجینئرنگ یونیورسٹی لاہور سے ڈگری لی اور غازی بروتھا ڈیم پر بھی کام کیا، آسٹریلیا اور پاکستان دونوں میں پانی کی کمی ہے، آخر اس مسئلے کا حل کیا ہے؟ یقیناً پانی کی کمی، آسٹریلیا جو ہے وہ پوری دنیا میں سب ڈرائیسٹ کانٹیننٹ ہے، اگر آپ انٹارکٹیکا کو نکال دیں، گلوبل وارمنگ کی وجہ سے اور مشکل آ رہی ہے، کیونکہ جو جگہیں ڈرائی ہیں وہ اور ڈرائی ہو رہی ہیں، جہاں زیادہ بارش ہوتی ہے وہاں زیادہ بارش ہو رہی ہے، فلڈز آ رہے ہیں، لیکن وہ آپ کی مدد تو نہیں کرتے پینے کے پانی میں یا اریگیشن کے پانی میں۔ آسٹریلیا میں تو ایک یہ بھی مسئلہ ہے کہ بہت زیادہ پانی استعمال ہوتا ہے اور ضائع ہوتا ہے، تو اس کے لیے بہت پروگرامز چل رہے ہیں کہ لوگ پانی کم استعمال کریں، اور میرا خیال وہ یہاں بھی ہو سکتا ہے، پورے پاکستان میں، ضروری نہیں کہ بڑے بڑے ڈیم بنائے جائیں،
छोटे डैम्स भी बन सकते हैं जिससे पानी मिले, और बहुत जो है ना आपकी जब बारिश होती है उस पानी को भी जमा किया जा सकता है। जैसे वहाँ मैं आपको बताऊँ, एक ऑस्ट्रेलिया में जो टॉयलेट फ्लशिंग है वो बारिश के पानी से होती है। मैंने अपने घर में वाटर टैंक्स लगाए हुए हैं, जब बारिश होती है तो छत का पानी जो है वो जाता है टैंक में, क्योंकि आपको टॉयलेट फ्लश करने के लिए तो प्योर वाटर नहीं चाहिए। तो इस तरह की जो छोटी छोटी चीज़ें ना, हमेशा बड़ी बड़ी सोल्यूशंस ढूंढने की ज़रूरत नहीं है, छोटी छोटी चीज़ों से भी काम हो सकता है। आप ऑस्ट्रेलिया से भी पढ़ी और पाकिस्तान से भी, दोनों के तरीका तालीम में क्या फ़र्क है? मेरा ख्याल है कि फ़िलासफ़ी थोड़ी सी फ़र्क है, उम्मीद है कि अब बदल गया होगा तरीका, लेकिन हमें याद है कि जी रट्टे लगाओ, मार्क नंबर अच्छे लेने हैं FSC में, मेट्रिक में। आप ऑस्ट्रेलिया में पढ़ाती भी रहीं? मैं ऑस्ट्रेलिया में पढ़ाती भी रही, बहुत डिफरेंट है सोच वहाँ, नंबर लेने के लिए भी पढ़ते हैं, लेकिन पढ़ाई का जो असल मकसद है वो ये है कि आपका दिमाग खुले, आप सोच सकें, क्रिटिकली एनालाइज कर सकें चीज़ों को। मैंने देखा कि मेरे बच्चे वहाँ स्कूल गए, मेरे दो बच्चे हैं, और उनका जो था तरीका, वो खुशी खुशी स्कूल जाते थे। मुझे याद है कि मैं रोज़ मुझे सुबह उठती थी, मुझे स्कूल नहीं जाना होता था इसलिए कि यहाँ पर ज़्यादा तरीका फ़र्क है, वहाँ जो आपका उस्ताद है वो कुछ आपके दोस्त की तरह है, तो आप उनसे सवाल भी करते हैं। जब मैं यहाँ स्कूल गई तो सवाल पूछना टीचर से जब बिल्कुल नो था वो, तो मेरे ख्याल उस चीज़ में फ़र्क है। लेकिन मैं ये बताऊँ कि जो टेक्निकल हमारी एजुकेशन है, जैसे मैंने UET से पढ़ा, वो कम नहीं है किसी भी दुनिया की यूनिवर्सिटी की टेक्निकल एजुकेशन से। तालीम हासिल की इंजीनियरिंग की, लेकिन लग गई प्रोफेसर, और फिर पढ़ाते पढ़ाते सियासत में आ गई, ये बदलते मूड क्यों? मैंने इंजीनियरिंग भी प्रैक्टिस की बहुत साल, कोई 15 साल कम से कम, उसके बाद फिर टीचिंग में चली गई। अभी भी मैं यही कहूँगी कि मेरा जो टॉप पैशन है वो टीचिंग ही है, और सियासत जो है वो मैं ये कहूँगी कि वो किस्मत से, वो कहते हैं ना ज़िंदगी के जो हैं ट्विस्ट एंड टर्न्स, वो कभी कभार आपको ऐसी जगह पर ले जाते हैं जिसका आपने कभी सोचा भी नहीं। मैं यहाँ पली बड़ी, मेरी तो ख्वाब में भी नहीं आ सकता था कि मैं एक दिन न्यू साउथ वेल्स पार्लियामेंट में होंगी, लेकिन अब मैं हूँ तो इट्स एन एब्सोल्यूट प्रिविलेज। मतलब इतना मज़ा आता है कि आप लोगों के लिए अपनी आवाज़ बुलंद कर रहे हैं पार्लियामेंट में। पाकिस्तान का कौन सा गाना और कौन सा खाना आपको याद आता है? पाकिस्तान की मुझे गाने के इससे ज़्यादा शायरी, मैं पली बड़ी हूँ, मेरे अब्बा इकबाल के शेर बहुत सुनाया करते थे। उर्दू का कौन सा शेर अक्सर गुनगुनाती हैं? सितारों से आगे जहां और भी हैं, अभी इश्क के इम्तिहान और भी हैं। ये शेर मैंने अपनी जब पहली स्पीच की थी पार्लियामेंट में, उसमें उर्दू में सुनाया था। और खाना? कहां तक सुनोगे, कहां तक सुनाऊं? पूरी हलवा और चने हमेशा। वालदा की दुआओं के साथ घर से रुखसत हुई, पाकिस्तान से हिजरत किए हुए 25 साल हो गए, यहाँ की कौन सी बात सबसे ज़्यादा याद आती है? अगर सच और दिल की बात कहूँ तो मेरी अम्मा सबसे ज़्यादा याद आती हैं, लेकिन दूसरी जो चीज़ है वाकई जो मैं बहुत मिस करती हूँ वो है कि यहाँ पर लोग कितने आपस में मिलते जुलते हैं, कितना क्लोज है। मेरे जब बच्चे हम लोग यहाँ आते हैं तो घबरा जाते हैं कि हर 5 मिनट बाद जो है वो नानी के घर का दरवाजे पर दस्तक है, बेल है और कोई आ गया और सब बैठे और चाय पी। ये वहाँ का बहुत फ़र्क माहौल है वहाँ, तो वो काफ़ी जो सोसाइटी की क्लोज नेटवर्क्स हैं वो काफ़ी मिस करती हूँ। माँ तो हर एक को अच्छी लगती है, आपकी माँ में क्या ख़ास बात है? मेरी अम्मी से FA किया हुआ है और चारों जो बच्चे हैं मेरी अम्मा के वो PhD हैं, तो अम्मी ने जिस तरह हमें पला बढ़ा बहुत ओपनली, हम लोग हर बात अपनी अम्मा से कर सकते थे। और अम्मी जो थीं वो जैसे कहते हैं ना मेट्रियार्क थीं, सारे मेरी कज़न सब लोग अम्मी के पास आते हैं सलाह के लिए, तो अम्मी की जो गाइडेंस है और हर चीज़ जो है वो बहुत ओपन माइंड से सुनना, वो सबसे ज़्यादा याद आती है। अल ख्वारज़मी इंस्टीट्यूट ऑफ कंप्यूटर साइंस आई, डिस्कशन में बतौर मेहमान खसूसी शिरकत की। You all have to pay your part in it. No one else is
system is going to come and do it for you. If you want society to change, then you've got to do it yourself. आपके वालिद खलीफा सईदुद्दीन इंजीनियरिंग यूनिवर्सिटी में ही प्रोफेसर थे, आप यहीं पली बढ़ी, यहीं रहीं। उस ज़माने की इंजीनियरिंग यूनिवर्सिटी कैसी थी और आपको क्या क्या याद है? बे इंतहा यादें हैं, लेकिन कुछ जो मुझे बहुत याद आती हैं वो एक सबसे पहली क्रिकेट खेलना, लड़के जो हमसाए के घरों में रहते थे उनके साथ रोज़ शाम को क्रिकेट खेलना, अम्मा से डांट भी खाना कि ये लड़कियों का काम नहीं है, गुड़ियाँ उड़ाना छत पे चढ़ के हर उस बसंत में हमारे घर में आम को मारमूर भी देती थी। नहीं, नहीं, मारने तक नौबत नहीं आई, लेकिन हरा ज़रूर देती थी क्रिकेट में भी और गुड़ियाँ भी काफ़ी काट देती थी। आम के दरख्त थे हमारे घर में, वो आम खाना गर्मियों की शामों में। आपके शौहर उमर फारूकी भी इंजीनियरिंग यूनिवर्सिटी लाहौर ही के पढ़े हुए हैं। आपकी शादी मोहब्बत की शादी है, दौरान तालिब इल्मी हुई या बाद में मुलाकात हुई? मैं यहाँ नहीं उनको जानती थी, लेकिन मेरी मुलाकात उनसे हुई नेस्पाक में, हम दोनों उसमें काम कर रहे थे, मुलाकात वहाँ हुई और थोड़ी थोड़ी मोहब्बत की शादी थी, कुछ अरेंज थी। तीन कहीं भी हों फैशन का ख्याल तो रखती हैं, आपको पाकिस्तान में बदलते कपड़ों और रंगों का पता होता है? मैं ये भी कह सकती हूँ कि मर्द जहाँ भी हो वो भी फैशन का ख्याल रखता है, और क्यों ना रखे। तो ऑस्ट्रेलिया में जाहिर है वहाँ भी हैं पाकिस्तानी जो कि वहाँ यहाँ से कपड़े बनवा के लाती हैं और उनसे मिलना जुलना होता है, तो फैशन का काफ़ी पता रहता है। लेकिन मैं हर साल पाकिस्तान भी आती हूँ, फैशन यूनिवर्सल है। पाकिस्तान में भी मैं देख रही हूँ वही रंग हैं स्प्रिंग में जो कि ऑस्ट्रेलिया में पिछले साल आए थे स्प्रिंग में। तो पाकिस्तान जो है बड़ा अप टू डेट है, और स्पेशली फैब्रिक्स और टेक्सटाइल्स में तो हम लोग इतने आगे हैं। लेकिन ये ज़रूर नोटिस करती हूँ हर दफ़ा कि ज़्यादा से ज़्यादा कपड़ों की दुकानें खुलने लगी हैं और ज़्यादा से ज़्यादा लोग खर्च कर रहे हैं, तो ये थोड़ा बहुत ख्याल आता है कि शायद हमें तवज्जो कुछ दूसरी चीजों पर भी देनी चाहिए। पंजाब असेंबली पहुंची, तीन काकस के इजलास में शरीक हुई, सूबाई वजीर हमीदा वहीदुद्दीन ने तारफ करवाया, डॉक्टर फरजाना नजीर ने ब्रीफिंग दी। दादा खलीफा शुजाउद्दीन भी पंजाब असम्बली के रुकन रहे, स्पीकर पंजाब असम्बली रहे, आप भी मुख्तलिफ शोबों से घूमती सियासत में आ गईं। खलीफा शुजाउद्दीन की क्या फैमिली वैल्यूज़ थी, क्या सियासी ख्यालात थे जिनको आपकी फैमिली ने अभी तक याद रखा हुआ है? पार्टीशन के वक्त बहुत काम किया उन्होंने जिन्ना के साथ और लोगों के साथ, और उस वक्त वही एक मकसद था जो सबके दिल में था, और जो रवायत है मेरे ख़्याल से सियासी वो कोई जागीर नहीं है। अगर आपके दादा या कोई और ख़ानदान में जो है वो सियासत में था, इसका ये मतलब नहीं कि आपको भी हक है सियासत में होने का। सियासत सिर्फ उन्हीं लोगों को करनी चाहिए जिनको वाकई दुनिया बदलने का शौक़ है। रहती आप जदीद दुनिया के मुल्क ऑस्ट्रेलिया में हैं, लेकिन अभी तक आप पत्थर और अंगूठियाँ वही पहनती हैं जो पाकिस्तान के लोग पहनते हैं, क्या पत्थरों की कोई तासीर होती है? मेरी रूट्स तो हमेशा पाकिस्तान ही होंगी, पाकिस्तान ने मुझे बनाया है जो भी कुछ मैं हूँ, और वो मैं कभी नहीं छोड़ूंगी। और ये अंगूठियाँ? ये अंगूठियाँ एक पाकिस्तानी है, ये मेरी शादी की अंगूठी है, और ये एक्चुअली ऑस्ट्रेलियन अंगूठी है। डिज़ाइन तो पाकिस्तानी है स्टाइल, लेकिन पत्थर जो है वो ऑस्ट्रेलियन है। तो मैं अब जो हूँ बीच में हूँ ऑस्ट्रेलिया और पाकिस्तान के, दोनों मुल्कों से मुझे बेहद मोहब्बत है, दोनों मुल्कों के लोगों से मुझे बेहद मोहब्बत है।
much. یوتھ ریولوشن کلین کے زیر اہتمام سیمینار میں شرکت کی. پاکستان میں آسٹریلوی ہائی کمشنر مارگریٹ ایڈمسن نے بھی شرکت کی. وائی آر سی ٹیم نے آسٹریلیا کے دورے پر بنائی گئی ڈاکومنٹری دکھائی. Must say when I woke up this morning, a little bit tired, but I'm fully energized and really, really inspired by the work that you do. Certificate taqseem kiye gaye. This is the pride moment ki aaj Dr. Mehreen Faruqi hamare saath thi. We had a great conversation with her. Hum logo ne unse bahut kuch learn kiya aur unke bare mein aur Australia ke parliamentarian aur unke jo politicians hain unke bare mein jo bhi unhone bataya, it was a great experience to talk with her. Agar main Melbourne ke apne visit ki baat karun to there was a great experience jab hum log sare students ke sath interact kar rahe the, fir hum logo ne unko apna culture ke bare mein bataya. اور پھر لائک وی اسٹارٹڈ دی یوتھ ایکسچینج پروگرام وتھ میلبرن اینڈ پاکستان. آج جو ڈاکٹر مہرین فاروقی صاحبہ نے ہمارے ساتھ سیشن رکھا اور جس طرح آسٹریلین ہائی کمشنر صاحبہ نے بات کی کہ یوتھ کو انگیج کرنا چاہتے ہیں اور آلریڈی کر بھی رہے ہیں, تو پاکستان از اے یوتھ بلچ, یہاں پہ بہت زیادہ یوتھ ہے اور سارے کے ساری یوتھ یہ چاہتی ہے کہ اس کو پازیٹیو ایکٹیویٹیز میں انوالو کیا جائے. تو ہم وائی آر سی یوتھ ریولیوشن پلان کے پلیٹفارم سے یوتھ کو پازیٹیو ایکٹیویٹیز میں انگیج کر رہے ہیں اور انشاءاللہ کرتے رہیں گے. پاکستان میں انٹرپرینورشپ لونز ہیں لیکن ہمیں پتہ نہیں ہے کہ ان کو یوز کس طرح کرنا ہے. تو انہوں نے جیسے وہ وہاں پہ کر رہی ہیں, انہوں نے ہمیں آئیڈیا بتایا کہ یہاں پہ انٹرپرینورشپ کے کمپٹیشنز ہمیں ارینج کروانے چاہیے, اس طرح صحیح بچوں کی گرومنگ ہوگی اور پھر وہ لونز جو ہیں وہ کارآمد ثابت ہوں گے. تو ایک یہ پوائنٹ تھا جو کہ ہمیں یہاں پہ امپلیمنٹ کرنے کی ضرورت ہے. آسٹریلیا سے اتنی دور پاکستان آ کر نوجوان لڑکے اور لڑکیوں کے ساتھ ملنے کی وجہ کیا ہے؟ نوجوان لڑکے اور لڑکیاں اس ملک کا اور اس دنیا کا فیوچر ہیں, اور آج کل آسٹریلیا میں جو ہے وہ یوتھ ویک منایا جا رہا ہے, جہاں ایک فوکس ہوتا ہے اسپیشل نوجوان لوگوں پر کہ ان سے پوچھیں کہ بھی ان کے کیا مسئلے مسائل ہیں, ان کے کیا خواب ہیں. کہا جاتا ہے کہ پاکستان میں یوتھ بلج ہے, یعنی نوجوانوں کی تعداد بوڑھوں اور بچوں کے مقابلے میں بہت زیادہ ہے. کیا اس سے پاکستان کے لیے مسائل پیدا ہوں گے یا امکانات؟ کراچی کی جو آبادی ہے وہ پوری آسٹریلیا کی آبادی ہے, مطلب اتنا فرق ہے. میرا نہیں خیال کہ یہ مسئلہ ہے. جو پاکستان کی اتنی آبادی ہے اس میں بہت اپرچونیٹیز بھی آتی ہیں, اتنا انڈسٹری سیٹ اپ ہو سکتی ہے, اتنا کام ہو سکتا ہے. اور جو آسٹریلیا کی کم آبادی ہے, میرے خیال سے اس کو بڑھنا چاہیے کچھ, کیونکہ وہاں ضرورت ہے لوگوں کی, کیونکہ اتنا بڑا ملک ہے اور جو ایشوز ہم فیس کر رہے ہیں وہ تو وہی ہیں. آسٹریلیا میں بھی کلائمیٹ چینج ہے, پاکستان میں بھی کلائمیٹ چینج ہے. میرے نزدیک تو بہت بڑی اپرچونیٹی ہے یہ. آج جن نوجوانوں سے ہم ملے, اتنا پیشن ہے ان میں, اتنا کام کرنا چاہتے ہیں وہ. اگر یہ سب نوجوان اکٹھے ہو جائیں تو پاکستان جو ہے وہ بدل جائے. سب نے اکٹھے گروپ فوٹو بھی بنوائی. پاکستانی بارن ڈاکٹر مہرین فاروقی ہیز میڈ اے مارک ان آسٹریلیا بائی بینگ الیکٹڈ ٹو دی پارلیمنٹ. What do you say on this development? Well, I think it reflects very well on the maturity of the Pakistan community in Australia. But one of the very, very important elements of being a society is that we have a reflective parliament
of the diversity of our nation. And so Dr. Mehreen Faruqi is the first Australian of Pakistani origin to take up public office in the New South Wales State Parliament. We are very proud of Dr. Faruqi for having taken this step. She is also the first Australian Muslim woman to become a member of any parliament in Australia. You have been interacting with Dr. Mehreen Faruqi. You must have heard her ideas. And how do you see this? There can be some partnership between the philosophy and ideology of the Australian people and the Pakistani people. But when it comes to Pakistan-Australia relations, these do stretch back, as I noted, to well beyond the formation of Pakistan as a nation. But we arrived very early on when Pakistan became a nation. We were one of the first diplomatic missions to establish a representation here. We both, of course, are members of the Commonwealth. We have, I think, a very ready understanding of each other because of that shared heritage. We also, of course, have a shared passion for sport, and that, of course, includes cricket and also hockey. So I think that these are very strong foundations for our open, frank, warm relationship. We share very many values together with each other, although, of course, also many, many differences because, again, as I said before, Australia reflects a kaleidoscope of different cultures that make up what is contemporary Australia today. पार्लियामेंटेरियंस अक्सर शिकायत करते हैं कि उनकी तनख्वाहें थोड़ी हैं ऑस्ट्रेलिया में क्या हाल है ऑस्ट्रेलिया में पार्लियामेंटेरियंस की तनख्वाहें एवरेज तनख्वाह से ज्यादा हैं लेकिन मैं आपको जैसे बताऊं पार्लियामेंटेरियन बनने से पहले मैं यूनिवर्सिटी ऑफ न्यू साउथ वेल्स में पढ़ाती थी वहां एसोसिएट प्रोफेसर थी तो वहां मेरी तनख्वाह ज्यादा थी बजाय के पार्लियामेंटेरियन से एवरेज जो तनख्वाह न्यू साउथ वेल्स पार्लियामेंट में है वो लगभग 140 हजार डॉलर है ये तो काफी ज्यादा है तो मैं कह रही हूं डबल है एवरेज तनख्वाह के वहां पर जो ऑस्ट्रेलिया में आज की तनख्वाहें हैं उससे डबल है लेकिन ये है कि कोई दूसरी नौकरी नहीं कर सकते जब आप पार्लियामेंटेरियन हैं हम लोग कई दफा सुबह 3-3 बजे तक बैठते हैं जब लेजिस्लेशंस और बिल्स डिस्कस हो रहे होते हैं और जब आप पार्लियामेंट में नहीं बैठ रहे होते तो फिर आप अपने कंस्टिट्यूएंसी के साथ कैंपेनिंग कर रहे होते हैं लोगों से मिल रहे होते हैं और दूसरी बात यह कि मेरे ख्याल से होनी भी नहीं चाहिए एक और नौकरी आपकी क्योंकि आप बिजनेस में हों या डेवलपर हों तो आपका कॉन्फ्लिक्ट ऑफ इंटरेस्ट है कि आप लेजिस्लेशन डिस्कस कर रहे हैं तो आप अपने फायदे के लिए ना करें तो ये अच्छी बात है दुनिया भर में सियासत अब लड़ाई बढ़ाई करप्शन इल्ज़ाम तराशी शोर शराबे का नाम बन गई है क्या ऑस्ट्रेलिया में भी सियासत ऐसी है सियासत हर जगह सियासत ही होती है लेकिन जाहिर है कि ये लेवल ऑफ करप्शन जो यहाँ है वो तो नहीं है हम लोग पाकिस्तान छोड़ के गए थे एक वजह ये थी कि करप्शन जो है वो सेट इन हो रही थी मतलब हर लेवल पे सोसाइटी में हमारा ये ख्याल था कि कहीं और जाके देखते हैं और अक्सर सुनते हैं कि ये जो वेस्टर्न मुल्क हैं इनमें करप्शन नहीं होती और सब कुछ साफ़ सुथरा है तो वहाँ चलते हैं और ज़ाहिर है बहुत फ़र्क है लेकिन मैं आपको बताऊँ कि जब मैंने ज्वाइन किया था पार्लियामेंट 3 साल पहले साल में 10 गवर्नमेंट के MPs को या तो रिज़ाइन करना पड़ा या बैक बेंच पे जाना पड़ा करप्शन एलिगेशंस की वजह से एक दफ़ा लोगों को ज़रा सा भी शक हो जाए कि किसी ने करप्शन की है चाहे वो कितनी भी छोटी क्यों ना हो आपको फिर उसका जो है नतीजा नज़र आ जाता है काफ़ी जल्दी सियासतदान हैं कहीं ना कहीं आपके खुफिया असासे भी होंगे तोहफे तहाइब भी तो मिलते होंगे चाहे एक गुलदस्ता हो चाहे एक छोटा सा चॉकलेट का डब्बा हो चाहे उससे ज़्यादा हो हर चीज़ जो है हम अपने गिफ्ट रजिस्टर में लिखते हैं और वो पूरी कौम के देखने के लिए खुला है और इसलिए बहुत ज़रूरी है ये ट्रांसपेरेंसी ताकि लोगों को पता हो कि आपको कौन तोहफे तहाइफ दे रहा है जो आप लेजिस्लेशन में डिसीजंस बना रहे हो आप उनसे इन्फ्लुएंस तो नहीं हो रहे उन लोगों से जिन्होंने आपको तोहफे दिए हैं खुफिया असासे सारे बैंक अकाउंट सामने हैं सारे बैंक अकाउंट सामने हैं जब आप पार्लियामेंट शुरू करते हो तो पहली चीज़ जो आपको डिक्लेयर करनी होती है कि आपके अगर कोई घर हैं तो वो अगर आपकी कोई ज़मीनें हैं तो वो सारा कुछ जो है पहले आप फिल करते हो और हर साल जो है उसको आपको अपडेट करते रहना है
قائد اعظم لائبریری آئے. آسٹریلیا میں اسپرنگ ویک منایا جا رہا ہے. آسٹریلیا سے آئے ہوئے ماہرین نے بچوں کو کاغذی جہاز بنانے کے مختلف طریقے سکھائے. بچوں اور بڑوں سب نے کاغذی جہاز اڑائے. مار روڈ پر واقع فائیو سٹار ہوٹل پہنچی. آسٹریلیا ڈے کی رنگا رنگ تقریب میں شرکت کی. میزبان آسٹریلوی ہائی کمشنر مس مارگریٹ ایڈمسن تھی. شہر کے نامور مرد و خواتین شریک ہوئے. بطور انجینئر اور سیاستدان آپ کی پبلک ٹرانسپورٹ کے شعبے میں کافی دلچسپی رہی ہے. پاکستان میں میٹرو بس بن چکی ہے اور اب اورنج ٹرین بن رہی ہے. اس حوالے سے آپ کی کیا رائے ہے؟ پبلک ٹرانسپورٹ بے حد ضروری ہے آسٹریلیا میں بھی اور پاکستان میں بھی. پاکستان کی آبادی اتنی بڑھ رہی ہے اور ٹرانسپورٹ کے بغیر لوگ نہ کام کر سکتے ہیں, نہ پڑھائی کے لیے جا سکتے ہیں, نہ ایک دوسرے سے مل سکتے ہیں. میں دیکھ رہی ہوں آج کل سارا کچھ کھدا ہوا ہے اورنج لائن کی وجہ سے, اور کافی ڈبیٹ چل رہی ہے کہ یہ بننی چاہیے تھی نہیں بننی چاہیے تھی. بہت زیادہ پیسہ خرچ ہو رہا ہے, ہمیں کچھ اور پرائیورٹائز کرنا چاہیے. میرے خیال سے پرائیورٹی ہے پبلک ٹرانسپورٹ, لیکن یہ ضروری ہے کہ جب ہم بنائیں پبلک ٹرانسپورٹ تو ہم یہ دیکھیں کہ کہاں سے وہ جا رہی ہے. ہم جو ہیں درخت کم سے کم کاٹیں, ہم جو ہیں ہیریٹیج اور ہسٹورک بلڈنگز ان پر اثر نہ ہو. یہ جو ہے جھگڑا یہ وہاں بھی چل رہا ہے, سڈنی میں بھی ایک پروجیکٹ ہے وہاں ٹریم کا, اس پہ یہی کر رہے ہیں. کوئی کئی سو جو ہیں سو سال پرانے درخت کاٹ دیے ہیں, تو وہاں کے جو لوگ ہیں وہ بھی بہت خلاف اس طرح کی چیزوں کے ہو گئے ہیں. لیکن میرے خیال سے ہم دونوں چیزیں کر سکتے ہیں, میس ٹرانزٹ پبلک ٹرانسپورٹ بھی, اور جو ہے ہماری انوائرمنٹ اور ہیریٹیج کو بچانا وہ بھی. کسی بھی حکومت کی پہلی ترجیح کیا ہونی چاہیے, تعلیم اور صحت نجی شعبے کے حوالے کر دیے جائیں یا سرکار کے پاس رہیں؟ جو بالکل بیسک سروسز ہیں جو ہر ایک کو چاہیے اور ہر ایک کے پاس ایکسیسیبل ہونی چاہیے, جیسے تعلیم ہے اور جیسے ہاسپٹلس ہیں, وہ جو ہے وہ گورنمنٹ اور پبلک کے انڈر ہونے چاہیے. اس لیے کہ پھر جو ہے گورنمنٹ کا اس پر حصول رہتا ہے. اگر آپ پرائیویٹائز کر دیں تو پرائیویٹ کمپنی نے تو پیسہ بنانا ہے, پروفٹ بنانا ہے, ان کا تو کام ہے یہ, وہ تو بزنس ہے.
ये चीज़ें जो हैं ये बिजनेस के तौर पे हम नहीं इस्तेमाल कर सकते. ये झगड़ा ऑस्ट्रेलिया में भी हमारा चलता है, अभी तक तो पब्लिक है, लेकिन बहुत कुछ अब आहिस्ता आहिस्ता कई गवर्नमेंट्स जो हैं वो प्राइवेटाइज कर रही हैं, तो हम लोग इसके खिलाफ बहुत बोलते हैं. लेकिन ये भी तो बदकिस्मती है कि हुकूमत किसी भी शोबे में अच्छी कारकर्दगी या एफिशिएंसी दिखा नहीं सकती. वो एक अलग मसला है, अगर एफिशिएंसी अच्छी नहीं है और मैनेजमेंट अच्छी नहीं है तो उसको ठीक करें. आखिर प्राइवेट सेक्टर में भी तो वही लोग काम करते हैं ना, तो इसका ये वो नहीं है कि आप जो है उसको प्राइवेटाइज कर दें सारा कुछ. आप अपनी मैनेजमेंट सही करें. आपकी जमात ग्रीन्स पार्टी माहौलियाती आलूदगी के लिए काफ़ी बात करती रहती है, क्या कोई अमली इकदाम भी उठाया है? काफ़ी ज़्यादा. मैं कई सालों से एक लेजिस्लेशन जो है एक बिल पुश कर रही हूँ जो कि अब गवर्नमेंट उम्मीद है कि अगले कुछ महीनों में करेगी, और वो वेस्ट पर है. आपको पता है आलूदगी कितनी है वेस्ट की वजह से, और प्लास्टिक वेस्ट हम देखते हैं इतने, यहाँ भी हज़ारों प्लास्टिक की बोतलें नज़र आती हैं, प्लास्टिक के बैग्स नज़र आते हैं. लेकिन जो ये ख़ास लेजिस्लेशन है उसको कंटेनर डिपॉजिट लेजिस्लेशन कहते हैं, और वो ये है कि जब आप कोई ख़रीदेंगे ड्रिंक किसी बोतल में या कैन में, तो आप ऑस्ट्रेलिया में 10 सेंट फालतू देंगे, और उसका जो इंसेंटिव वो ये है कि जब आप वो बोतल या कैन वापस रिसाइकलिंग स्टेशन पर लेके जाएंगे तो आपको वो पैसे वापस मिल जाएंगे. तो इससे ये है कि लोग फेंकेंगे नहीं, वो 10 सेंट बनाने के लिए या 100 बोतलें जमा करके उससे जितने पैसे बनते हैं वो बनाने के लिए जो है वो ले जाएंगे बोतलें वापस रिसाइकलिंग के लिए, तो रिसाइकल भी हो जाएगा और जो है आपका ओशंस और दरिया और समुंदर वो भी नहीं पोल्यूट होंगे. और ये स्कीम साउथ ऑस्ट्रेलिया में चल रही है कोई 30 साल से, और बहुत दूसरी स्टेट्स में भी चलती है और बहुत कामयाबी से चल रही है. पूरी मगरबी दुनिया बाशमूल ऑस्ट्रेलिया इस वक्त मुसलमानों के खिलाफ इस्लामोफोबिया के नाम पर तासुब फैला हुआ है, इसका हल क्या है? ना ये जो है बम फट रहे हैं बेरूत में, पेरिस में, ब्रसल्स में, जब ये होता है सब बिल्कुल इस्लामोफोबिया जो है वो बढ़ जाता है ऑस्ट्रेलिया में. और पिछले चंद सालों में काफ़ी ज़्यादा इंसिडेंट्स हुए हैं, जैसे पब्लिक ट्रांसपोर्ट पर या कहीं बाहर किसी बाग में, स्पेशली जो ख़वातीन हिजाब पहनती हैं उनको लोगों ने बुरा भला भी कहा है, कई दफ़ा हिजाब खींच के फेंक दिया है. कम हैं ये बहुत लोग, लेकिन ये जो है रिवाज बढ़ रहा है. और ये रिसर्च हुई है इस पर कि जैसे ही जब भी कोई इंसिडेंट होता है तब आप देखते हैं ऑस्ट्रेलिया में भी और कुछ और मुल्कों में इस्लामोफोबिया बढ़ जाता है. तो मैं इस्लामोफोबिया पर भी काफ़ी लिखती भी हूँ और इसके ख़िलाफ़ काफ़ी बोलती भी हूँ, लेकिन ये मुश्किल चीज़ है क्योंकि ये सोसाइटल चीज़ है, लोगों की सोच पर है कि वो कैसे सोचते हैं और क्या इसका वाकई इस्लाम से ताल्लुक़ है, या वो ऑस्ट्रेलिया में जो खातून हैं उनका क्या ताल्लुक़ है किसी टेररिज्म से. तो ये चीज़ जो है ओपनली, ये मैं कहती हूँ अपने गवर्नमेंट्स को, अपने कॉलीग्स को, कि इसके बारे में ओपनली बात करनी चाहिए. आपके बच्चे अब क्या करते हैं और इनको पाकिस्तान के बारे में कितना इल्म है? जब मैं पाकिस्तान से गई थी उसके बाद हम लोग कोशिश करते थे कि हर साल आएं और बच्चों को लाएं ख़ास तौर पे, ताकि बच्चों को पता चले कि वो कहाँ से हैं, उनकी रूट्स क्या हैं. तो बच्चे दोनों जो हैं उनको पता है पाकिस्तान का, वो जानते हैं कि पाकिस्तान में हम लोग पले बड़े थे, यहाँ पे अपने रिश्तेदारों को जानते हैं. लेकिन अब ये है कि दुनिया इतनी ग्लोबल हो गई है कि मेरे अपने भी बहन भाई जो हैं वो भी पूरी दुनिया में फैले हुए हैं, और बच्चे मेरे दोनों इंजीनियरिंग कर रहे हैं, अपने अम्मा अब्बा के जो है फुटस्टेप्स पे जा रहे हैं. एक मेरा बेटा जो है वो पॉलिटिक्स में बहुत इंटरेस्टेड है और जर्नलिज्म में भी वो लिखता है काफ़ी, और बेटी जो है वो एक्चुअली सिविल इंजीनियरिंग कर रही है. चौधरी सरवर बरतानिया में सियासत करते करते यहाँ आकर गवर्नर लग गए, कहीं ऐसा तो नहीं आप भी पाकिस्तान में आकर कुछ बनना चाहती हैं? मेरी दुनिया भर की सियासत में दिलचस्पी बढ़ रही है. मैं पिछले साल इलेक्ट हुई हूँ 8 साल की टर्म के लिए. कुछ लोग कहेंगे कि प्रिजन सेंटेंस है ये, तो अभी तो मैं ऑस्ट्रेलिया में ही हूँ, लेकिन जैसे पॉलिटिक्स में कहते हैं ना नेवर से नेवर, आई थिंक वो वाली बात है. थैंक यू वेरी मच. थैंक यू.